अभी हम प्रधान पाठ की पार्क की तरफ जा रहे हैं। अभी देखेंगे यहाँ क्या क्या देखने को मिल रहा है। अभी आउटसाइड से देख रहे हैं। देखिए पार्क की वॉल कितना डिजाइन से पेंटिंग किया गया है। अभी प्रधान पाठ का पार्क के अंदर चलते हैं, वहाँ देखेंगे क्या क्या हम देख सकेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कितना सुंदर जगह है। आप लोग भी यहाँ आ सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं बच्चे लोग कैसे मस्ती कर रहे हैं। देखिए पार्क को कैसे ब्यूटीफुली डिजाइन किया गया है। आप इस पार्क को जरूर आए एक बार घूमने के लिए। प्रधान पाठ के रास्ते में आप लोग स्वर्गद्वार देख सकेंगे। अब हम प्रधान पाठ की तरफ चल रहे हैं। हमारे साथ देखिए ये पोस्टर है, उधर एक बनाया गया है, आप देख सकते हैं। अभी हम रास्ते में जा रहे हैं। ये कितना ये जगह अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आप लोग पिकनिक भी आ सकेंगे। दोस्तों आप लोग भी प्रधानपाट वाटरफॉल देखने आ सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी है। आप लोग देख सकते हैं कितना सुंदर दिख रहा है। ये प्लेस घूमने के लिए अच्छा लगेगा आप लोगों को। देखिए कहाँ कहाँ से लोग आए हैं इधर, आके लोग इधर एंजॉय कर रहे हैं। वाटरफॉल ऊपर की तरफ है। अभी हम वाटरफॉल की तरफ चलते हैं।
切了不开门。等一下，等一下。चलिए अभी ऊपर की तरफ चलते हैं। तो अब हम प्रधानपाट की तरफ पहुंच गए हैं। अभी प्रधानपाट वाटरफॉल देखेंगे। अभी हम प्रधानपाट वाटरफॉल में हैं। अभी वाटरफॉल आप देख सकते हैं। वाटरफॉल कितना हाइट से पड़ रहा है देखिए। वाटरफॉल देख सकते हैं आप, कितना अच्छा लग रहा है। लोग भी कितना सेल्फी ले रहे हैं, फोटो ले रहे हैं। पानी कैसे बढ़ रहा है देखिए। लोग भी यहाँ कितना एंजॉय कर रहे हैं। वाटरफॉल देख के एंजॉय कीजिए।